السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، اللهم بك أستعين ولك أستكين ومن كلامك أستهدي وبكمال رسولك أقتدي، وصلي وسلم على خير البرية وأحسن سجية وآله خير آل ما طلع هلال ولمع آل بالغدو والآصال. محترم سامعین اکرام، غیر مقلد حضرات آئے دن فقہ حنفی اور عبارات فقہیہ کے اوپر اعتراضات کرتے رہتے ہیں. سب سے زیادہ غیر مقلد جس کتاب پہ اعتراض کرتے ہیں وہ ہے ہدایہ. وہ ہے ہدایہ. یہ میرے ہاتھ میں ہدایہ ہے. کیا ہے؟ ہدایہ. اس کے لکھنے والے ہیں علامہ مرغینانی رحمۃ اللہ علیہ. علامہ مرغینانی کون ہے؟ انہوں نے اس کتاب کو 13 سال کے عرصے میں لکھا، اور جب تک کتاب مکمل نہیں ہوئی علامہ مرغینانی مسلسل روزے رکھتے رہے. خادم خانہ لا کر پیش کرتا، حضرت خانہ سائڈ میں رکھ دیتے، اور جب خادم چلا جاتا حضرت کسی فقیر کو وہ خانہ کھلا دیتے. 13 سال تک مسلسل مسجد میں اعتکاف کرتے رہے، مسجد میں بیٹھ کر اس کتاب کو لکھتے رہے، اور 13 سال مسلسل روزے رکھے، تب جا کر ہدایہ جیسی کتاب منظر عام پر آئی جو کہ حدیث اور عقلی علوم کا مجموعہ ہے. اس کتاب کے تعلق سے علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ فاتح قادیانیت ہے، انہیں فاتح قادیانیت ہے، علامہ انور شاہ کشمیری علیہ الرحمہ، جن کو چلتا پھرتا کتب خانہ کہا جاتا ہے کہ جب وہ کوئی ایک کتاب پڑھ لیتے زندگی بھر کے لیے وہ کتاب انہیں یاد ہو جایا کرتی تھی، وہ اس ہدایہ کے بارے میں لکھتے اپنی کتاب نین الفرقد میں کہ میں دنیا کی ساری کتابوں کا جواب دے سکتا ہوں لیکن میں ہدایہ کا جواب نہیں دے سکتا. یہ اتنی جامع کتاب ہے. علامہ انور شاہ کشمیری جیسا آدمی بھی اس کا جواب دینے سے قاصر ہے. لیکن آج کل کی یہ جاہل مقلد جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں اور اہل اور محدثین کے سارے فضائل کو اپنے آپ پر چپکا لیتے ہیں اور یہ کیا کرتے ہیں، لوگوں کے اندر جھوٹ پھیلاتے ہیں، عوام میں وسوسہ ڈالتے ہیں اور لوگوں کے دماغ کو کیا کرتے ہیں، متنفر کرتے ہیں شریعت کی باتوں کو لے کر، اور آپس میں جھگڑے لگاتے ہیں. تو آئے دن یہ لوگ اس ہدایہ کے اوپر اعتراض کرتے رہتے ہیں. ان کے بہت سارے اعتراض میں سے ایک اعتراض یہ ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ فقہ حنفی میں زنا اور قوم لوط کے عمل کرنے کی اجازت ہے، اور کوئی قوم لوط والا عمل کر لے یا کسی جانور سے کوئی وتی کر لے تو اس پر کوئی کفارہ کوئی حد نہیں ہے. دوستو آپ گھبرائے نا، انشاءاللہ العزیز فقہ حنفی پر ہونے والے ہر ایک اعتراض کا جواب آپ کو دیا جائے گا. آپ ساری دنیا کے غیر مقلدوں کو چیلنج کیجیے، غیر مقلدوں کو نہیں، ان کے پیشواؤں کو، ان کے ملاؤں کو تم کیا کیجیے، چیلنج کیجیے، اور ان سے کہیے کہ اگر تم کو فقہ کو سمجھنا ہے، فقہ کو سمجھنا ہے کہ آدمی اکثر اعتراض کرتا ہے نہ سمجھی اور نہ عقلی کی بنیاد پر، اگر تم کو فقہ سمجھنا ہے ہمارے پاس آئے. اگر تم کو اعتراض ہے ہم تم کو چیلنج کرتے، ہمارے پاس آؤ اعتراض کرو، ہم تم کو جواب دیں گے. ہم کیا کریں گے؟ تم کو جواب دیں گے، اس لیے کہ ہماری فقہ یہ قرآن اور حدیث کا نچوڑ ہے. ہمارے 4 اصول ہیں، ہم ہر مسئلے کو قرآن سے حل کرتے ہیں. قرآن میں صراحت سے نہ ملے حدیث میں صراحت سے نہ ملے اجماع، اور اجماع میں صراحت سے نہ ملے تو قیاس، اور قیاس بھی ایسا کرتے ہیں جو اجماع حدیث اور قرآن کے مخالف نہیں جاتا. جو قیاس ہمارا اجماع حدیث اور اللہ کی کتاب کے مخالف جائے اس قیاس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. تو دوستو آپ ٹینشن نہ لیں، اور اعتراض کرنے والے کو اعتراض کرنے دیجئے، اور جوابات کے لیے آپ تیار رہیے. انشاءاللہ فقہ حنفی کی ہر عبارت کا انشاءاللہ آپ کو جواب دیا جائے گا. تو اس ہدایہ کے بارے میں لکھا جاتا ہے اور لوگوں کے اندر ایک پروپیگنڈا دیا جاتا ہے، فتنہ پھیلایا جاتا ہے، جھوٹ اور دجل پھیلایا جاتا ہے کہ فقہ حنفی میں قوم لوطی عمل کرنے کی اجازت ہے اور اس پہ کوئی حد اور کوئی کفارہ نہیں ہے. میں آپ کو مسئلہ سمجھاؤں گا انشاءاللہ اسی ہدایہ کے اندر یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی اگر کسی جانور سے وتی کر لے اس کی کیا سزا ہے، کوئی اگر قوم لوط کا عمل کر لے اس کی کیا سزا ہے.
लेकिन दोस्तों पहले आप सजा को समझिए, गैर मुकल्लिदों को जवाब देने आप क्या करके सजा को समझिए कि सजा की दो किस्में होती है। एक सजा को हद कहा जाता है और दूसरी सजा को ताजीर कहा जाता है। हद किसे कहते हैं? जो अल्लाह और रसूल क्या करते हैं, मुतय्यन करते हैं। और ताजीर उसे कहते हैं जो अल्लाह और रसूल मुतय्यन ना करे, ये हाकिम वक्त खलीफे वक्त के सवाबदीद के ऊपर छोड़ दे। यहाँ के वक्त जिस एतबार से चाहे मौके की मुनासिबत को देखकर क्या कर ले, उसके ऊपर सजा को क्या कर दे, नाफिज कर दे। ऐसा समझ में? तो किसी गुनाह के ऊपर किसी जुर्म के ऊपर हद ना हो, इसका मतलब ये नहीं कि उसको छूट दे दी गई है। हद ना हो इंशाल्लाह उसके ऊपर ताजीर होती है। क्या होती है? ताजीर होती है। तो फिक्र हनफी के अंदर इंशाल्लाह आप देखोगे कि कुछ अबवाब इस तरह से कायम किए गए हैं कि उस अबवाब के अंदर सजाओं को अलग अलग बयान किया गया है कि फला सजा है, फला जुर्म अगर किया तो इस पर हद नहीं, फला जुर्म किया इस पर हद नहीं। यानी कि उस बाब के अंदर सारे ऐसे जरायम को जमा कर दिया है हमारे फकहा ने कि जिनके ऊपर हद नहीं है, और उसके अगले बाब के अंदर ऐसी सजाओं को जमा किया गया है कि इनके ऊपर हद है। यह हद ना होने की सूरत में ताजीर है। क्या पता चला? हद कहते हैं वो जिसको अल्लाह और रसूल मुतय्यन कर दे, और ताजीर कहते हैं उसे जिसे अल्लाह और रबी मुतय्यन ना करे, उसको क्या कर दे, हाकिम वक्त की सवाबदीद पर छोड़ दे। चलिए देखते हैं इस एतराज़ की क्या हकीकत है। मैं फिर से आपको एतराज़ सुनाता हूँ कि गैर मुकल्लिद ये जाहिलाना एतराज़ करता है कि नाउज़ बिल्ला शरीयत फ़िक़्हे हनफी के अंदर गुनाह करने की और कौमे लूत वाला अमल करने की इजाज़त है, और कोई अगर जानवर से भी अगर बदफेली कर ले तो उस पर भी कोई सज़ा नहीं है। लोगों में इस तरह की बातें फैला कर लोगों क्या करते हैं, शरीयत से मुतनफ़िर करते हैं। ये हिदाया मेरे सामने है। क्या है? हिदाया मेरे सामने है। इस जिल्द नंबर 2 है और सफ़ा नंबर 496 सफ़ा नंबर है 496। किताबुल हुदूद के अंदर एक फ़सल कायम की गई है, फ़सलुन फ़ी ताज़ीर। उसके अंदर अल्लामा मरगिनानी अलैहि रहमान एक मतन भागा है, पर मैं आपको मुकम्मल मतन पढ़ के सुनाऊंगा। गैर मुकल्लिद अरबी इबारत नहीं पेश करते, तर्जुमा लाते हो तर्जुमे पे एतराज़ करते, शरा लाते शरी के ऊपर एतराज़ करते। मैं हनफी हूँ, माशाल्लाह आपको फ़िक़्हे हनफी की अरबी इबारत पढ़ के सुनाऊंगा, उसका तर्जुमा करूंगा और फिर बताऊंगा कि हमारे यहाँ पर इस जुर्म की क्या सज़ा है। देखिए मतन है, वमन अता इमरअतन फी मौदइल मकरूही औ अमिला अमल कौम लूत फला हद्द अलैही इन्द अबी हनीफा रहमहुल्लाह तआला व युअज़्ज़रु व क़ाला फिल जामिअ अस्सगीर व युवदअ फिस सिजन व क़ाला हुवा कज़्ज़िना फयुहद्दु व हुवा अहदु क़ौलै अश्शाफ़ई अलैहिर्रहमा व क़ाला फी क़ौलिन यक़ततिलान बिकुल्लि हालिन लिक़ौलिही अलैहि सलाम उक़तुलुल फ़ाइला वल मफ़ऊला व युरवा फ़रजिमु فرجم الأعلى والأسفل ولهما أنه في معنى الزنا لأنه قضاء الشهوة في محل مشتهى على سبيل الكمال على وجه تمحض حراما لقصد سفح الماء وله أنه ليس بزنا لاختلاف الصحابة أنه ليس بزنا لاختلاف الصحابة في موجبه من الإحراق بالنار وحدم الجدار والتنكيس من مكان مرتفع باتباع الأحجار وفي غير ذلك ولا هو في معنى الزنا لأنه ليس فيه إزاءة الولد واشتباه الأنساب। मैंने आपको मुकम्मल इबारत पढ़ के सुनाई है, इसके अंदर पूरे मसले की वजाहत है और इमाम शाफ़ी का और हमारा इख्तिलाफ़ बयान किया गया है और साहिबेन का और इमाम आज़म अबू हनीफा इख्तिलाफ़ बयान किया गया है। अब यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता है कि साहिबैन ने इमाम आज़म अबू हनीफा से इख्तलाफ क्यों किया, और गैर मुकल्लिद यहाँ भी ये धोखा देने की कोशिश करते हैं कि इमाम साहब की खुद उनके शागिर्द नहीं मानते, तुम क्यों मानते हो, उनके शागिर्द उनकी तकलीद नहीं करते। तो आगे एक बात को समझ लीजिए, इमाम आज़म अबू हनीफा के यहाँ पर अगर कोई आदमी कौम लूत वाला अमल किसी औरत से कर ले तो उसके ऊपर हद नहीं है, उस पर ताज़ीर है। लेकिन इमाम शाफई और साहिबिन मतलब इमाम मोहम्मद इमाम अबू यूसुफ़ रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उसको हद लगाई जाएंगी, इसलिए कि ये जिना के माना में है, और वो अपनी दलील पेश करते हैं। इमाम साहब फरमाते हैं कि ये जिना नहीं है, ये जिना नहीं है। आई बात समझ में? हनाफ कहते हैं, इमाम आज़ा अबू हनीफा कहते हैं कि जिना
ये जिना के माना में नहीं है, और साहिबन कहते कि जिना के माना में नहीं है, ये इन दोनों का इज्तिहाद है। इमाम मोहम्मद भी मुज्तहिद, इमाम अबू यूसुफ भी मुज्तहिद, इमाम शाफई भी मुज्तहिद, इमाम आजम अबू हनीफा भी मुज्तहिद, ये चारों इमाम क्या है, मुज्तहिद है। और मुज्तहिद के बारे में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस लाई है अबवाबुल फितन के अंदर, क्या, इदा हकमल हाकिम फजतहदा फअसाबा फलहू अजरान व इदा हकमा फजतहदा फअख्ता फलहू अजरुन वाहिद। रवाहुल बुखारी। क्या हदीस के माना क्या है कि अगर कोई हाकिम इज्तिहाद करे उसका इज्तिहाद सही हो जाए दो अजर, और वो इज्तिहाद करे और गलती कर ले तो एक अजर। अब इन चारों इमाम में से कोई अगर एक गलती पर हो भी है नहीं, गैर मुकल्लिदों की सोच के मुताबिक अगर कोई हो भी, तुम्हारा तो काम है ना कि सही लोगों को भी गलत साबित करते हो, अगर तुम्हारे मुताबिक, तुम्हारे कौल के मुताबिक, मैं तो नहीं मानता लेकिन तुम्हारे कौल के मुताबिक तुम ये समझते हो कि ये क्या है, गलत है, तो इनकी खता के ऊपर भी ये एक अजर की क्या है, हकदार है। तो देखिए मसले की वजाहत मैं आपको कर देता हूँ। इमाम साहब फरमाते हैं अन्नहु लैसा बिज़िनाम, कि कोई अगर कौम लूत वाला अमल कर ले तो उसको हद नहीं लगाई देंगी, यानी कि 100 कोड़े मारकर छोड़ नहीं दिया गया, उसको ताज़ीर की जाएगी। और ताज़ीर क्या है इमाम साहब के नज़दीक, ताज़ीर है, ताज़ीर मैं बताता हूँ बाद में, पहले दलील सुन लीजिए। इन्नहु लैसा बिज़िना लि इख्तिलाफ़ इस्सहाबती, के सहाबा इकराम का इस ताल्लुक से इख्तिलाफ़ है। अब देखो ये इख्तिलाफ़ सहाबा इकराम से चला आ रहा है, किसे चला आ रहा है, सहाबा इकराम चला आ रहा है। इख्तलाफ की वजह से इन्होंने तकलीद को छोड़ दिया। अब इख्तलाफ तो सहाबा इकराम के ज़माने में था, तो सहाबा इकराम को भी छोड़ दो ना, क्या बचा क्या गैर मुकल्लिदों के पास। खैर, तो सहाबा इकराम का इसमें क्या इख्तलाफ है, सज़ा के अंदर देखो, नंबर एक, सज़ा नंबर एक, ताज़ीर किसे कहते हैं, देखिए, मिनल इहराक बिन्नार, उसको आग में जला दिया जाए, वहदमिल जिदार, उसके ऊपर दीवार गिरा दी जाए, व तनकीस में मकान मुर्तफ़िइन इत्तिबाई अहजार, उसको किसी बुलंद मकाम से, पहाड़ से ढकेल दिया जाए और उसके ऊपर पत्थरों को लुढ़का दिया जाए, वगैरह जालिक, और इस तरह की सजाएं दी जाए, इस तरह की सजाएं दी जाए। आई बात समझ में, इमाम साहब ने क्या फरमाया, सहाबा कराम से चार किस्म की ताज़ीर क्या है, मनकूल है। अब ये देखिए हद ज़्यादा शदीद है या ताज़ीर ज़्यादा शदीद है। गैर मुकल्लिद कहते हैं कि अहनाफ के यहाँ पर कोई सज़ा नहीं है, हमारे यहाँ पर तो सज़ा क्या है, जो इस तरह का अमल करे, कौम लूत का अमल करे, उसको जला डालो, आग में क्या करो, जला डालो। नंबर दो, उसके ऊपर दीवार गिरा दो। नंबर तीन, वह तनकीस में मकान मुर्तफ़िइन, किसी बुलंद मकाम से उसको क्या कर दो, ढकेल दो और उसके ऊपर पत्थर को लुढ़का दो, गैर ज़ालिक। और इस तरह की जो भी सज़ाएँ हों वो गैर ज़ालिक के अंदर उलमा ने तशरीह की है, या तो उसको जहर देकर मार दो, तो किसी भी तरह से उसको, जिस तरह से मर जाए उस तरह उसको मार के क्या करते, ज़मीन से उसका सफाया करते। ये है हिदाया। ये क्या है दोस्तों, हिदाया। इस हिदाया के अंदर क्या लिखा हुआ है, इस जुर्म की सज़ा लिखी हुई है बाकायदा, लेकिन गैर मुकल्लिद की नज़र वहाँ तक नहीं पहुँच।